ये देखें जी, ये हैं जी हमारे इमरान साहब साहब। आज इन्होंने जो है ना ये गटर का सत्यानाश किया हुआ है। What a hell man! और ये पाइपलाइन बिछा रहे हैं। मजाक हो रहा है कोई? जी। देखें कितनी मेहनत कर रहे हैं, कितना मेहनती बच्चा है। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। अच्छा है मैं अंधा हूँ।